નમસ્કાર વિવાદમાં સંવાદનું મહાપ્લેટફોર્મ એટલે બિગ ડિબેટ. સ્વાગત છે આપનું બિગ ડિબેટમાં. હું છું આપની સાથે સંધ્યા અને આજે આપણે વાત કરીશું ટ્રિપલ તલાક અંગે. अभी तलाक होगी नहीं सकती है तो ऐसे बोले नहीं होगी तो भी मैं शादी करके लाऊंगा. बोले और साथ शादी कर सकता हूँ और साथ शादी करूंगा. ट्रिपल तलाक मामले देश भर में तकरार चाली रही है. आ दूषण एक नहीं परंतु अनेक मुस्लिम युवती और महिलाओं की जिंदगी ने छिन्नभिन्न करी नाखी है. आवी ज कई कहानी है अमदावाद की बे युवती की. તલાક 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 ઇસ્લામિક ગ્રંથ પ્રમાણે ત્રણ વખત તલાક શબ્દ એક સામાજિક સંબંધોના વ્યવસ્થિત અંત માટે ઉચ્ચારવામાં આવે છે. પણ કેટલાક તત્વો એવા છે જે આ ત્રણ શબ્દનો સહારો લઈને કોઈની જિંદગીને કરી રહ્યા છે બરબાદ. આ છે અકીબ રાજા, જેણે ત્રણ તલાકના સહારે બે યુવતીની જિંદગીને કરી નાખી છે તાર તાર. પહેલી પત્ની સાથે દગો કર્યા બાદ બીજી પત્નીને પણ આપ્યું છે દર્દ અને કરી લીધા છે ત્રીજા લગ્ન. આ યુવતીનું નામ છે સુમૈયા બાનુ. માત્ર 16 વર્ષની ઉંમરે અકીબ રાજા નામના યુવાન સાથે તેના લગ્ન કરી દેવાયા. પણ પરિવારને ખબર ન હતી કે ધામધૂમ સાથે થયેલા લગ્નનો આવશે આઘાતજનક અંત. પિયરનો ઉંમરો ઓળંગીને ગયેલી દીકરી માત્ર 60 દિવસમાં પાછી ફરી, કારણ કે અકીબ રાજાએ તેને આપી દીધા ટ્રિપલ તલાક. એક મહિના પછી એ છોકરીને બેહાડી દીધી ને આમાં ત્રીજી લઈ આવ્યો. પછી મેં કીધું હવે તો કઈ કરવું પડશે, આ તો છોકરીઓની જિંદગીનો સવાલ છે. વાત માત્ર સંબંધો તોડવા પૂરતી જ સીમિત નથી, હવે વિફરેલો જમાઈ આપી રહ્યો છે ધમકી. એક યુવતીની જિંદગી બરબાદ કર્યા બાદ પણ અકીબ રાજા ન અટક્યો. એક પત્નીને તલાક આપ્યા બાદ તેણે કર્યા બીજા લગ્ન, પરંતુ તેની બીજી પત્ની એટલે કે નગ્મા સાથે પણ તેનો સંસાર લાંબો ન ચાલ્યો. લગ્નના થોડા મહિના બાદ નગ્મા પ્રેગ્નેન્ટ થઈ, પરંતુ અકીબ રાજાએ તેને અબોર્શન કરાવવા દબાણ કર્યું. પરંતુ માતા બનવા ઈચ્છતી નગ્મા પતિની ધમકીઓ અને દબાણ આગળ તાવે ન થઈ અને અકીબ રાજાનું ઘર છોડી આવી ગઈ માતા પિતાના ઘરે. બોલતે મેં પ્રેગ્નેન્ટ હું તો એસે બોલતે અબોર્શન કરવા લે, એસે બોલ કે મારતે થે કે અબોર્શન કરવા લે તો મેં નહીં કરાયા. બોલે તલાક દે દૂંગા યે વો ઓર તીસરી શાદી કરકે લાઉંગા. તો મેં બોલી ના અભી તલાક હોવી નહીં સકતી હૈ તો એસે બોલે નહીં હોગી તો ભી મેં શાદી કરકે લાઉંગા. બોલે ઓર સાથ શાદી કર સકતા હું, સાથ શાદી કરૂંગા. નગ્મા ને હાલ 7 મહિના નો ગર્ભ છે. નગ્મા ની માતા પણ ત્રણ તલાક ની પ્રથા નો વિરોધ કરી રહી છે. ये बार बार शादी करना, ये बार बार तलाक देना, ये अच्छी बात नहीं है और हमारे इस्लाम के लिए भी बहुत ही गलत है. पर हमारे मौलवी लोग क्या मालूम क्यों नहीं समझते. वो आगे रह के निकाह पढ़ाते, खड़े रह के उनको सब मालूम होता है, तब भी लड़कियों की लड़कियों की जिंदगी बर्बाद करते हो लोग. पहला सुमैया अने पछी नगमा आ बन्ने युवतियों ने अकीब राजाए पोतानी मानसिक विकलांगता नो शिकार बनावी अने इस्लाम नी प्रथाना नामे त्रण लग्न कर्या. મુશ્કેલીમાં મુકાયેલા આ બંને પરિવાર હાલ તલાક શબ્દથી જ ફફડે છે. સુમૈયા બાનુ અને નગ્મા જેવી અનેક મુસ્લિમ યુવતીઓ છે જે ટ્રિપલ તલાકનો શિકાર બની છે. સુપ્રીમ કોર્ટમાં પણ ટ્રિપલ તલાક અંગે સુનાવણી ચાલી રહી છે. ટૂંક સમયમાં કોર્ટનો નિર્ણય તો આવશે જ. ત્યારે એક હર્યા ભર્યા સંસારને વેરાન કરતી આ પ્રથાને ઇસ્લામના બની બેઠેલા આગેવાનો તિલાંજલિ આપે તે જરૂરી છે. કેમેરામેન રજનીકાંત ચૌહાણ સાથે આરિફ આલમ સાથે સંજય જોશી, ઈટીવી ન્યૂઝ, અમદાવાદ. તો હિન્દુ સિવિલ લો અને મુસ્લિમ પર્સનલ લો વચ્ચે હવે જિંદગી જેની અટવાય છે તે છે આ યુવતીઓ જેને ફક્ત પતિઓએ ત્રણ શબ્દમાં આપી દીધા છે તલાક.
ત્રણ વખત તલાક કીધું અને જિંદગી બરબાદ થઈ ગઈ છે. અને આવો જ કિસ્સો અમદાવાદનો પણ છે. આ મુદ્દે પણ ચર્ચા કરીશું કે આખરે તેમની સાથે શું થયું છે. આપણી સાથે આ ચર્ચામાં જોડાયા છે આ બંને પીડિતા, આપણી સાથે જોડાઈ છે સુમૈયા બાનો, નગમા બાનો આપણી સાથે જોડાયા છે. સ્વાગત છે સોનલબેન જોશી, વકીલ આપણી સાથે જોડાયા છે સોનલબેન, આપણું પણ સ્વાગત છે. સામાજિક કાર્યકર્તા પણ છે સોનલબેન. આરીફા પરવીનજી જોડાયા છે, સેક્રેટરી મહિલા વિભાગ જમાતે ઇસ્લામી હિંદ. આરીફાજી આપકા ભી સ્વાગત હૈ. મૌલાના સુલતાન રજા કાદરી ધર્મગુરુ, મુસ્લિમ ધર્મગુરુ જોડાયા છે. મૌલાનાજી આપનું પણ સ્વાગત છે. પ્રોફેસર નિસાર અંસારી, મુસ્લિમ આગેવાન જોડાયા છે. પ્રોફેસર નિસારજી આપનું પણ સ્વાગત છે. તમામ મિત્રોનું સ્વાગત છે. પહેલા આખરે આ કિસ્સો શું છે, ત્રણ તલાકનો જે કિસ્સો ખરેખર અમદાવાદની પીડિતાઓ સાથે જે થયું છે તે પણ જાણવાનો પ્રયત્ન કરીશું. સુમૈયા, આખિર ક્યા હુઆ થા આપકે સાથ? પપ્પા તો હૈ નહીં મેરે, લેકિન મમ્મી થે. મમ્મી હમ તીન છોટે ભાઈ બહેનેંગે, સબસે બડી ઘર મેં મૈં હું. મમ્મી કો દયા ધમકા કે મેરે સે શાદી કરી. શાદી કે દૂસરે દિન મમ્મી કો દેખ, મમ્મી લેના આયા તો મમ્મી કો બોલતે નહીં મેં લડકી કો નહીં ભેજુંગી, બોલે અબ નહીં ભેજુંગી. એસે કો મમ્મી આવે, જબ ભી લેને આવે તો મમ્મી કો દયા ધમકા કે નિકાલ લે. અબ મેરે કો ભી ડરાતે થે ઘર મેં, क्या अगर बोले तेरी घर जाना है तो बोले तेरी मम्मी को भी मरवा डालेंगे और तेरे जो छोटे भाई है उनको भी मरवा डालेंगे बोले हम. और आपका तलाक कैसे हुआ था आपका? सर मम्मी ने हमारे घर में शादी थी बड़े भाई की, तो शादी में जाने के लिए मम्मी लेने आए थे तो नहीं जाने दिया. बोले नहीं जाने का, बोले अगर खुद के खुद की भाई की भी शादी आएगी तो भी हम उसमें जाने नहीं देंगे. वो तो उसी बात के लिए लड़ाई के लिए मम्मी को बोलता मैं तलाक कर दूंगी बोले उसको. बस ऐसे करके बोले नहीं अच्छा तलाक कर देंगे यूँ करके. फिर इसको वहाँ ले गए वकील के पास में, बोले बस अब तलाक दे दो. तो वहाँ जाके मैंने सही करवा ली, बोले बस हो गया तलाक. मैं घर से पहले से तलाक दे के गए. अच्छा, आपको आपको बोला था तलाक तीन बार? हाँ तीन बार तलाक बोला था उसने. फिर बाद में मेरे घर लेके गया, फिर वहाँ से वकील के वहाँ ले गए, वहाँ पे फिर सिग्नेचर कराए तो बोले हो गया तलाक. बस बोले उसमें आप आपकी रजामंदी थी, आप चाहते थे उस समय उनसे तलाक लेना? हाँ चाहती थी मैं. अच्छा, आप चाहते थे? हाँ. ओके, तो आपकी मर्जी से हुआ है, लेकिन आपके माता पिता को पता था कि आप तलाक ले रहे हैं? मम्मी ने मम्मी को भी डराया धमकाया था, मेरे को भी डराया धमकाया था. तो फिर अब कहाँ तलाक अपने जिंदगी गुजार सकते थे, जब वो पहले से धमकी देता था कि तेरी मम्मी को उठवा लेंगे, तेरे भाइयों को उठवा के कटवा डालेंगे, तो वो उस घर में समझ के आए फिर अपना. जी यानी गुंडागर्दी करते थे? गुंडागर्दी करते थे. हाँ जी. तो आपकी पहली शादी हुई थी और उनकी दूसरी बीवी नगमा, नगमा आपके साथ क्या हुआ था? मुझे भी प्यार के जाल में फंसा के शादी करी. शादी करके ऐसे दरगाह से उठा के ले गए, वहाँ से उनकी मम्मी उनकी बहन ये लोग ने मुझे उठा के जबरदस्ती में ऐसे शादी करवाई. और मुझे भी यही धमकी दे देते कि उनका भाई है वो डॉन है, उसका नाम है मोहम्मद टेम्पो, और उसकी धमकी दे देते कि वो मैं तेरे भाई को मार देगा, तेरी मम्मी को मार देगा, सबको ऐसी धमकी देके मेरे को लेके चले गए और शादी कर निकाह करवा लिया. और निकाह करवा के उनके घर लेकर मैं बोली ना जब के मुझे मेरे घर छोड़ दो, मेरी मम्मी से मिलवा दो, किसी से नहीं मिलवाया. बोले अब तेरे घर से रिश्ता खत्म, हमारे घर में आ जाने के बाद किसी से नहीं रिश्ता रखने का. इसलिए बोल के घर में इतना तराश दिया, उनकी बहन मुझे मारे, उनकी मम्मी मुझे मारे. और जब मैं प्रेग्नेंट हुई ये बात पता चली तो वो लोग ने इतना फोर्स किया कि पेटर्न कराना पड़ेगा. बोले अबॉर्शन कराने के लिए आपको फोर्स किया गया? बहुत फोर्स किया कि अबॉर्शन करवा ये बच्चा नहीं रखना मेरे को, ऐसे बोला. और दो शादी के दो महीने भी नहीं हुए थे और मेरे को इतना परेशान कर दिया था, अक्की ने भी मारा, उसके घर वाले भी बहुत मारते थे. और मेरी मम्मी से तो बात ही नहीं कराते थे, मेरे घर वालों से मिलाते ही नहीं थे. और अभी अभी उन्होंने तीसरी शादी भी कर ली. आपको तलाक दिया या तलाक बगैर ही उन्होंने तीसरी शादी? मुझे तलाक भी नहीं दिए और मुझे बोले बिना उन्होंने तीसरी शादी कर ली. मुझे ये बात का खबर भी नहीं है और ना मैंने इजाजत दी है. जी, तो इजाजत भी नहीं थी, पता भी नहीं है और इसके बावजूद तीसरी शादी हो गई है. आरिफा जी आप क्या कहेंगे, ये किस्सा आपने सुना? जी हाँ, मुझे बहुत अफसोस है सबसे पहले तो इस बात पर कि इनके जो भी पति हैं इन्हें ऐसा लगता है कि खुदा का खौफ ही नहीं है. और जिस मजहब के ये मानने वाले हैं उस मजहब को अगर ये मानते होते जानते होते तो इतना बड़ा कृत्य ये जो कर रहे हैं, मैं इसको गुनाह भी नहीं कहूंगी, ये बहुत बड़ा गुनाह है जो ये कर रहे हैं. इन्होंने एक नहीं बल्कि दो जिंदगियां बर्बाद की हैं, तो ये तो बहुत बुरा काम है. इस्लाम ने ऐसा करने की कहीं भी किसी को इजाजत नहीं दी है कि वो मन चाहे जब किसी से निकाह कर लें. लेकिन
साथ में मैं ये भी कहूंगी कि जैसे बताया बहन ने, 16 साल की उम्र में इनकी मम्मी ने इनकी शादी कर दी, तफ्तीश नहीं की, तहकीक नहीं की, जबकि ये बात सामने आ रही है कि इनका भाई डॉन है, डॉन के भाई के साथ शादी ही नहीं करनी चाहिए थी अपनी बच्ची की, जबकि अपने सर के ऊपर अपना शौहर नहीं है। दूसरी बात, आपको पता था पहले कि उनका भाई डॉन है ऐसा कुछ? नहीं, हमको पता नहीं था, क्योंकि हम जानते नहीं थे, भले सोसाइटी में रहते थे लेकिन उनका कारखाना था। कई बार ऐसे लोग होते हैं जो बाद में पता चलता है, खबर पड़े तो मम्मी को डराया धमका के मेरी शादी कराई थी, रात के 1 बजे आके ने डराया धमकाया था कि मैं बोले बस स्वागत नहीं था, बोले मेरा भाई गुंडा है, बोले छोकरे को उठा ले जाएगा, यूँ करके ने मेरी शादी करवाई। जी जी, अरिफा जी, लेकिन जैसा नगमा बता रही है तलाक भी नहीं दिया है और तीसरी शादी कर ली है, ट्रिपल तलाक के बारे में आप क्या कहेंगे? नगमा के बारे में भी मैं आपसे बताऊं कि नगमा ने भी जो उसके प्यार के झांसे में आ गई मेरी बच्ची, इस तरह आपको उसके प्यार के झांसे में नालायक से आना ही नहीं चाहिए था। तो जब आप जानती थी कि इसके पहले ऑलरेडी एक बीवी थी, उसने उसे तलाक दे दिया है, जो बगैर बाप की बच्ची थी, उसके साथ उसने रहम का मामला नहीं किया, मैं कैसे उसके प्यार के झांसे में आ सकती हूँ? आरिफा जी, आप ये लड़की की गलती मान रही है, ये सबसे बड़ी बात है, क्योंकि लड़की की हमेशा से लड़की की गलती मानी जाती है। गलती नहीं है, बहुत बड़ा फैसला, हमेशा बहुत बड़ा फैसला था, जिंदगी का बहुत अहम फैसला था। दो जिंदगी की बात नहीं, 3 जिंदगी की बात है, बिकॉज अभी उसी प्रेगनेंट है। दूसरी बात ये है कि अगर हम लोग यही बातेंगे कि तहकीकात नहीं की, तफ्तीश नहीं की, उसको साइड पे रखे, जब बंदा गलत है, उसने जिस तरह से तलाक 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 बोल के 2 मिनट में बाहर आ गया, बंदा सिग्नेचर करवा लेता है, अगर ये लोग जिस तरह से संज्ञा जैसे बोले जाते हैं कि जब ये कोर्ट में केस चलता है, मेरे पास भी आज एक लड़की का केस है, कोर्ट में जो केस है उसमें बोले उसको खारिज कर लो, उसको विड्रॉ कर लो, हमारे कोर्ट में चलाओ, तब हमको आपको एक तरफी डिवोर्स मिलेगा, उसको माना जाएगा, ऐसा अभी भी चलता है। तो अपनी कोर्ट में होती एक ही कॉन्स्टिट्यूशन है, उसको मानना चाहिए। ट्रिपल तलाक का जो मामला है वो बंद होना चाहिए। बाय द वे, 3 बार ट्रिपल तलाक बोल के तलाक ही लिखनी है, एक बार बोल ही नहीं सकते, बिकॉज जो टाइम देता है, जो शिद्दत का टाइम देते हैं वो देना चाहिए था, वो उन्होंने दिया नहीं है। और ये जो लड़की बाजू में बैठी है उसको प्रेगनेंट है, उसको भी तलाक दे, तो ही निकली है। तो अगर आपका जो संप्रदाय है, अगर आपके अपने कानून है, तो वो उनके ऊपर स्टेप क्यों नहीं लेते? आप जब भी बात करते ट्रिपल तलाक की, बोलते डोमेस्टिक वायलेंस कर लो, दहेज की बात लगा लो, जब ये महिलाएं पीड़ित है ट्रिपल तलाक की वजह से, तो आप कुछ इनिशिएटिव क्यों नहीं लेते? लड़की प्यार में आ गई, गलती हो गई, लड़की को कब कोसोगे, वो एक मौका होता है। अगर लड़कियां इतनी समझती तो ट्रिपल तलाक मामले में स्ट्रिक्ट होती आज अभी इतनी बाहर आई है। अगर पहले ही आता, जब अपनी आवाज नहीं उठा सकती बच्ची, देखो प्रेग्नेंट है फिर भी कुछ भी नहीं कर सकती, अपने आप को विवश मान रही है। ये जवाबदारी आप लोगों की गर्व है। धर्म गुरु भी हमारे साथ जुड़े हैं। मौलाना जी, आप शू कहे छो, आविष्य धर्म शू कहे छे, मुस्लिम धर्म शू कहे छो? इस्लाम धर्म इसके बारे में बहुत वादे कराई करता है, कुरान के अंदर भी और हमारे पैगंबर मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़वाल में भी कि चार अक्षर है निकाह, और तलाक में भी 4 अक्षर है। जब दो फैमिली, एक लड़की 18 साल या उससे ज़्यादा की उम्र तक अपने फैमिली में वो परवरिश पाती है, और मर्द भी लड़का भी 21 साल कम से कम या उससे ज़्यादा अपने घर में परवरिश पाता है, वो उसके घर में परवरिश पाता है, वो उसके घर में परवरिश पाती है, दोनों के घर का माहौल अलग होता है। उसके बाद छानबीन करके नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसने फरमाया कि लड़की से जब निकाह किया जाए तो उसको पूरा देखभाल लिया जाए। इस तरह से हमारी शरीयत में ये भी है कि लड़के को जब शादी की जाए तो उसको भी सब देखभाल लिया जाए, यानी अपनी जो अकल है उसको पूरा पूरा यूज किया जाए। कि जब हम एक गैर खानदान की लड़की को अपने वहाँ ला रहे हैं, और लड़की वाले सोचे कि हम कोई गैर खानदान में जाना है, वो अपनी जीवन बिताना है, तो पहले पूरी पूरी तौर से उसको सोच लेना चाहिए कि भाई हमको जब वहाँ जाना है, हमेशा रहना है, तो क्या हमारा उनका मिजाज वहाँ अच्छा नहीं है। ये मामला ट्रिपल तलाक का है, तलाक दिए बगैर ही तीसरी शादी कर ली है, एक को छोड़ा, दूसरे के साथ शादी की, दूसरी मैं वही बात कह रहा हूँ जी, कि हमारे यहाँ तलाक जो है इस्लाम के अंदर देने का ऑर्डर नहीं है कि तलाक दो। हाँ, जैसे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर क्या है
किसी को ये नहीं कहा गया कि किसी का तुम मर्डर कर दो, लेकिन अगर कोई मर्डर करता है तो उसके लॉ बनाए गए। तो इस्लाम में भी ये चीज नहीं है कि तुम किसी औरत को तलाक दो। तलाक देने की नौबत जब आ जाए तो उसके बहुत सारे स्टेप्स हैं। तलाक बोलते हैं तो उसके उसकी सजा क्या होती है, वो भी आपके कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ लिखा हुआ है मुस्लिम लॉ में। अगर ट्रिपल तलाक तीन बार बोल दिया तो आप लोग क्या एक्शन लेते हैं इस तरह से इलीगल? अगर वो ट्रिपल तलाक जो टाइम लेना चाहिए टाइम के बगैर ही सीधे ही, जैसे कि इस लड़की को बोला गया तलाक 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 तीन बार एक साथ नहीं बोल सकते बोला, तो आप लोग क्या एक्शन लेते हैं? अगर आपकी जो पैरेलल कोर्ट चलाते हैं आप लोग, तो उसमें क्या एक्शन लिया जाता है? देखिए अभी इंडियन कानून चलता है, यहाँ पर तलाक के मामले में एक अलग से लॉ चल रहा है, और अगर उस पर एक्शन ली जाए तो एक्शन लेने वाला जो काजी है या जो भी मुसलमान जो लीडर है वो जाकर जो एक्यूट है वो जाकर अगर केस करेगा तो उस पर केस दायर हो जाएगा। उसको सोशली उसका बायकॉट करना चाहिए कि जो तलाक को एक साथ एक दो तीन सदा से तलाक दे रहा है जब उसको, तो ऐसे को सोशल बायकॉट करना चाहिए, सामाजिक बायकॉट करना चाहिए कि इसने इस्लाम के इस कानून में नहीं वो काम किया है और एक लड़की की जिंदगी के साथ सामने आए हैं करना चाहिए। सवाल ये है कि कितने किस्से सामने आए हैं, कितनों की आप लोगों ने हेल्प की है? यहाँ पे दो केस आपके सामने है, एक साल हुआ है, एक साल में इस बंदे ने तीन तीन शादी की है, दूसरी को तलाक भी नहीं दिया है। आपके साथ आएंगे प्रोफेसर जी जुड़े हैं, उनकी भी राय लेंगे। तो इस वक्त सुमैया बानो नगमा बानो नहीं, परंतु देश में आवा हजारों केस छे, अने आखी बरराजा जीवा पण हजारों पुरुषों छे जे ત્રણ થી વધુ અથવા તો ચાર થી વધુ શાદી કરતા કતરાતા નથી, અને જયારે આવી રીતે જ રડવાનો વારો આવે છે। આપણી સાથે પ્રોફેસર નિતાર અંસારી પણ જોડાયેલા છે, મુસ્લિમ આગેવાન। પ્રોફેસર, આખિર ધર્મ ધર્મ શું કહે છે? ઉર્દુમાં બોલું કે ગુજરાતીમાં? જી, આપને જે પણ ગુજરાતી બોલી શકો છો આપ, એટલે મને બંને ભાષાઓ આમાં એક વાત સમજી લેવે, તલાક જે છે ઇસ્લામમાં ઇટ્સ અ પ્રોવિઝન, જ્યારે બે લોકો વચ્ચે મેરેજ થયા અને પછી લેટર સ્ટેજમાં ખબર પડે કે બંને સાથે નહીં રહી શકે તો સુલે શાંતિ સાથે બંને જુદા પડે ને પોતપોતાનું જીવન શરૂ કરે નવેસરથી, એનું એક પ્રોવિઝન છે। પણ દુઃખની વાત એ છે કે આજે પુરુષોનો અધિકાર માનીને વાપરતા થઈ ગયા છે, નંબર વન। બીજું કે તમે જે ત્રણ તલાકની વાત કરો છો, પહેલા તો મોટા ભાગના લોકોને ખબર જ નથી હોતી કે તલાક શું છે, શા માટે એનો પ્રોવિઝન છે। હું તો આમાં સ્કૂલમાં ભણતો હતો ત્યારથી આમાં પડ્યો છું બેન, અમારે ત્યાં બહુ તલાક થતા હતા, મેં સમાજમાં એની તરફ અમે દંડાત્મક પગલાં લીધા સમાજ તરફથી, અને એ આજે રોકાઈ ગયા, નો ડાઉટ, એ બહુ સારી સારું વસ્તુ જરાય નથી। પણ જ્યારે બે જિંદગીઓ બરબાદ થતી હોય તેને પોતાની રીતે જુદા જુદા રહીને પોતાનું જીવન શરૂ કરે અને સક્સેસફુલી પોતાનું જીવન ગાળે એટલા માટેનું પ્રોવિઝન છે। બાકી આ બે બહેનોની અત્યારે તમે જે વાત કરી તેમાં બેન થોડુંક આપણે વિચારવું જોઈએ, ઇસ્લામ અને ગુંડાગર્દી બે વસ્તુ જુદી જુદી છે। આમાં જે બે ભાઈઓ જે બહેનોની વાત થઈ છે એમાં એમ કહેવામાં આવ્યું છે કે એ લોકો જબરજસ્તી બળજબરીથી શાદી કરી, એમનો ભાઈ ભાઈ છે, હું ઓળખતો નથી ના બે બહેનોને ના બે ભાઈઓને, કોણ છે એ લોકો, બરાબર? એ એક જુદો કિસ્સો છે। કોઈ આજે કોઈ પણ દીકરીને મુસ્લિમ હોય તો નોન મુસ્લિમ ઉપાડી જાય છે, એમાં કંઈ એનાથી ધર્મની જવાબદારી નથી થતી। પહેલી પત્ની સુમૈયા છે જે આપણી સાથે છે, બીજી પત્ની નગમા છે, નગમા 7 મહિનાથી ગર્ભવતી છે, 7 મહિનાનો ગર્ભ છે, અને તેને તલાક આપ્યા વગર જે આખી બરાજા છે જે તેમનો પતિ તેને ત્રીજા લગ્ન કરી દીધા છે, શું ધર્મ આની મંજૂરી આપે છે પ્રોફેસર? ધર્મ ચાર લગ્ન સુધીની મંજૂરી છે, વાત સાંભળો પહેલા મારી, પણ જે શરતો છે ને એ શરતો અનુસાર, એવું નથી કે ગમે ત્યાં, એમાં જો એ ચારો સાથે સરખી રીતે વર્તી શકતો હોય, બધાને સરખી રીતે રાખી શકતો હોય કોઈની પણ ફરિયાદ વગર, અને એના માટે પૂરતા કારણ હોય બીજા લગ્ન માટેનું, તે ચાર સુધી અલાવ છે, બરાબર? પણ એનો એ અર્થ નથી કે કોઈને હેરાન કરવા માટે તમે ચાર
લગ્ન કરો કે બે લગ્ન કરો કે ત્રણ લગ્ન. અમારી મોટામાં મોટી ટ્રેજેડી જે છે એ છે કે અમારા ઇસ્લામના કાનૂન તો છે પણ ઇસ્લામની કોર્ટો નથી રહી. હું તમને હમણાં જ એક કાનૂન કિસ્સો, સિવિલ કોર્ટ માનો છો થવું જોઈએ? સિવિલ કોર્ટ હોવી જોઈએ પણ ઇસ્લામિક શરિયત પ્રમાણે જે કોર્ટો હોવી જોઈએ એ નથી. એને કારણે અને જે લોકો બેઠા છે હું એમની ઓથોરિટીને ચેલેન્જ નથી કરતો, એ લોકો ઇન્ડિયન પિનલ કોડને અને બંનેને મર્જ કરીને જે રીતે એનો નિકાલ લાવે છે એ એમનું કામ છે, એમાં મારે કોઈ ટિપ્પણી કરવી નથી. સમજાય બેન? પણ હમણાં જ તમને કહું, થોડા વખત પહેલા જ એક ભાઈ હતા, એના લગ્ન થયા હતા, બંને વચ્ચે ખૂબ સુમેળ હતો, બંને ફેમિલી વચ્ચે સુમેળ હતો, પણ જાણે ગમે તે કારણ હોય છોકરીને કે મારા મા બાપને ત્યાં જવું છે, છોકરો લઈ ગયો ત્યાં રહ્યો, બે દિવસ પછી પાછા આવ્યા, છોકરી કે હું પછીથી આવીશ, પણ છોકરી ના આવી, એ ના આવી તે ના આવી. પછી એને કાઝીની કોર્ટમાં ફરિયાદ કરી કે મારે આ ભાઈ સાથે નથી રહેવું, એટલે કોર્ટે હમણાં થોડા વખત પહેલા કાઝીએ બંને નિકાફો કરાવી આપ્યા. એવું નથી કે બેન મજબૂર છે રહેવા માટે, અથવા એ ભાઈ ત્રણ કલાક શરૂઆતમાં જ મેં કહ્યું કે હું ભણતો હતો ત્યારે મેં સજા કરાવી છે. ત્રણ કલાક આપનાર મોલાનાજી અમારો સવાલ છે ના, મારી વાત સાંભળી લો. પેલા અમે એ પ્રોસેસ પણ શરૂ કર્યો છે. અમે જમીનમાં હિન્દ તરફથી 16 એપ્રિલે ટાઉન હોલમાં એક કાર્યક્રમ રાખ્યો છે, આપને જો ખબર હોય તો. એમાં અમારા ભારતીય નેશનલ જનરલ સેક્રેટરી આવ્યા હતા, એમને એમ કહું કે આ રીતે જે લોકો દુરુપયોગ કરતા હોય ત્રણ કલાકનો એમને સોશિયલ બાયકોટ કરો. એવું નથી કે અમે એમને આમને તેમ છોડી દીધું છે, પણ અમારી મુશ્કેલી કોર્ટો નથી તો આજે તમારી જે કાઢી પોતે કોર્ટ ચલવે છે તે કેટલી માન્યતા ભરી છે? કારણ કે તમે એમ કહો છો કે કોર્ટ માંથી તમારો અગર તમારે અમારી કોર્ટ માં આવવું હોય તો તમારે જે ફેમિલી કોર્ટ છે એમાંથી કેસ ઉઠાવી લેવાનો અને પછી તમે અમારા ત્યાં કરો તો જ અમે જજમેન્ટ આપીએ. તો આવું કેમ કરવામાં આવે છે? તમારી જે કાઢી જે કોર્ટ ચલાવે છે એ કેટલી વેલિડ છે એ કહેવાની વાત છે. અને બીજું કે અત્યારે સુધીમાં જે આટલી બધી બહેનોને ટ્રિપલ તલાકના ઇશ્યુઝ છે તો કેટલા જેન્ટ્સ લોકો કેટલા વ્યક્તિઓને અત્યાર સુધીમાં સજા આપવામાં આવી છે કે એમનો સોશિયલ બોયકોટ કરવામાં આવે છે? મુસ્લિમ સમાજમાં કેટલા ટકા બહેનોને આ પ્રોબ્લેમ છે? આ તો વધારે વધારે પ્રચાર થાય છે અને જે થાય છે એમાં એવું નથી કે કોઈ ધ્યાન ના આપે. માફ કરજો, વિથ રિસ્પેક્ટ કહું છું, અગર પ્રચાર થતો હોય તો અત્યારે આપણે દીકરીઓ અહીંયા ના બેઠી હોય ને, દીકરીના આંસુ હજી રોકાતા નથી. જુઓ, આપણે કોઈ વસ્તુ ખરીદવા જઈએ છીએ તો એને છપકારીને ચારે બાજુ જોઈએ છે, વિચાર્યા વગર આમ કે ના મને તો જબરદસ્તી ઉપાડી ગયા. તમે સહજ નથી, એમાં કઈ મુસલમાનો ની ફરજ નથી. આજે ન્યાય મળે એના માટે પ્રયત્નો કરું. એ કેટલું કર્યું છે આપણે, માત્ર એક ઇસ્યુ બનાવવાનો. બેન આમાં તમને જુદી જુદી છે, કામ કરી રહ્યા છો, ન્યાય અપાવવા માટે પણ કરી રહ્યા છો, આ બંને દીકરીઓ આપની સાથે છે, આપના સમાજની છે. જેમ જેમ વાતો થતી જાય છે એમ નવી નવી સમસ્યાઓ પણ સામે આવી રહી છે. જે આ કેસ અંગે વાત કરી રહ્યા છે, ખાસ એ જો કેસની વાત કરવામાં આવે તો આકિબ રાજાની આ ત્રીજા લગ્ન છે, પરંતુ આ પહેલા તેણે બે સગાઈ પણ કરી ચૂક્યો છે અને બીજા નંબરની જે પત્ની આપણી સાથે નગમા બાનો જોડાયેલા છે તે 7 મહિનાના ગર્ભવતી છે. નગમા, અબ આપ ક્યાં ચાહતી હૈ, આકિબ કે સાથ ક્યાં હોના ચાહીએ, આપકે જો ધાર્મિક ગુરુ હૈ યા ફિર સંવિધાન જો લો હૈ વો ક્યાં કરે, કાનૂન ક્યાં કરે? तो चाहती उसको सजा मिलनी चाहिए. वो इतने गर्व से कहता है मैं इतनी साल शादी करूंगा और इतने धोखा देता है सबको, मैं चाहती उसको सजा मिले, बस हमको इंसाफ चाहिए, उनको इंसाफ कराना जी. क्योंकि अब आप गर्भवती भी है, 7 महीने का गर्भ भी है, तो आपके बच्चे की भी जिम्मेदारी बनती है क्योंकि आपको तलाक भी नहीं दिया है और तीसरी शादी कर ली है. आरिफा जी, ऐसे केस में क्या हो सकता है? ऐसे केस में बच्चे की, वैसे तो देखिए अभी इन्होंने तलाक दी नहीं है, लेकिन अगर ये उनके साथ रहना नहीं चाहती है तो इनके अगर तलाक हो जाती है तो बच्चे की पूरी जिम्मेदारी इसके बाप की रहती है. इस्लाम ये कहता है कि जब बच्चे की पालन पोषण की जिम्मेदारी पूरी की पूरी उसके बाप की रहेगी और
वो जो माँ है उसको खिलाएगी पिलाएगी, जो कुछ भी उसके पीछे खर्च करेगी, तो उसकी भी उसका भी उसको जो है जो भी उजरत रहेगी वो उसकी माँ को देनी पड़ेगी। विथ रिस्पेक्ट अरिफा जी, कितना लोगों आप ऐसे हाँ, जो कितना लोगों आप ऐसे। अब देखिए आप ये कहेंगे तो वो तादाद तो मेरे पास नहीं है, वो गिनती मेरे पास नहीं है कि कितने लोग देते नहीं, हैं कितने रिस्पेक्ट लोग। अगर आप अल्लाह को मान के बोले नहीं देते लोग, और कितने परेशान बच्चों को साथ औरतों को छोड़ देते हैं कि आप बच्चा भी रखो आप भी जाओ निकलो बाहर, तो अगर ये ऐसा करते हैं तो वो देखिए अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं कि ये अल्लाह की लिमिटेशन है, ये लिमिट है, ये हद है, इस हद के बाहर जाओगे तो बहुत बुरी तरह अल्लाह ताला आपको अजाब देगा। अभी आपने यही बोला कि तलाक हुआ नहीं है, अगर ये उसके साथ रहना नहीं चाहती, मतलब वो अभी भी उन्होंने तलाक दिया नहीं है ना। नहीं सही बोल रही हूँ मैं अरिफा जी, मतलब एक औरत के साथ मतलब उसको बोला भी नहीं है, कोई वैलिड रीजन भी नहीं है, दूसरा शादी भी कर ली, तो एक साथ जो एक घर में रहने की वो प्रथा क्या कम बंद नहीं होनी चाहिए? किस तरह से आप अगर कोई चीज को हस्बैंड को किस तरह से बांट सकते हो? ये लड़की अभी भी रो रही है, वो इसी वजह से उसको धोखा हुआ है, उसको तलाक भी नहीं दिया और दूसरी शादी कर ली, और अगर आपका जो संविधान वो कैसे बोल सकता है एक ही घर में आप लोग सारे रहो, वो किस तरह से हो सकता है? हाँ अभी प्रोफेसर जी निताल जी बता रहे थे कि अगर मर्जी है तो चार शादी कर ले, सात शादी कर ले, ऐसे कैसे कर मतलब मंडे ट्यूजडे इसके साथ सो, उसके बाद उसके साथ सो, अगर कुछ भी हो सकता है बिकॉज वो लॉ बना हुआ इसी के साथ रहना है। सात शादी की तो कहीं बात ही नहीं है इस्लाम में, चार शादी की अलबत्ता इजाजत दी गई है, लेकिन उसके दरमियान बिल्कुल इंसाफ के साथ बात कही गई है कि दोनों बीवी हो या तीन बीवी हो या चार बीवी हो, सबके साथ उनको इंसाफ करना पड़ेगा। और एक औरत के लिए इस्लाम ने जो हक दिया है बीवी का हक, वो ये है कि कम अज कम उसके उसके पास एक सुकना हो, यानी एक रहने के लिए घर हो अलग से जिसमें वो सुकून के साथ रह सकती हो, एक पेटी हो उसकी जिसमें अपना जो सामान है कीमती सामान हो वो रख सकती है, इस्लाम के कानून है और ये करके बता दिया गया है। और ये कानून मेरी बहन आज से नहीं है, ये आज से 1450 साल पहले से है, फॉलो किया जा रहा है, अभी तक कोई किसी को कोई दुश्वारी नहीं हो रही थी, अगर कोई दुश्वारी थी भी तो लोग जो है कुरान और शरीयत की रोह से अपनी दुश्वारियों को हल कर लिया करते थे, और तमाम दुनिया के मसाइल का हल इस्लाम के अंदर है, भला इसका हल हमें नहीं मिल पाएगा? नहीं सुबैया सुबैया से ही सुनते हैं, सुबैया का सारे गहने भी ले लिए, पैसे भी ले लिए और भी मांग की गई है। सुबैया आप बताएं। हाँ, मेरे मम्मी ने जो दादी ने दिए थे वो भी ले लिए, कपड़े जो भी थे मेरे जो भी लेके गए थे वो सब रख लिए। अब कहाँ है इस्लाम ऐसे में? नहीं तो इस्लाम नहीं है, नहीं है ये मुसलमान कर रहा है। देखिए आपको यहाँ पर आपको पढ़ना पड़ेगा कि आया इस्लामी तालीम क्या है, मुसलमान क्या कह रहा है। मैं आज आपको बिल्कुल साफ बात कहती हूँ कि आप मुसलमान को देखकर इस्लाम को समझिए कि ये इस्लाम है जी। हर धर्म के मानने वालों में अच्छे और बुरे लोग होते हैं, बहुत सारे लोग हैं जो अच्छाई भी करते हैं, बहुत सारे लोग होते हैं जो बुराई भी करते हैं, लेकिन किसी पर्टिकुलर आदमी की गलती को लेकर उसको इस्लाम पर थोप देना, इस्लाम ये परमिशन दे रहा है, इस्लाम ये इजाजत दे रहा है, क्या नऊज़ुबिल्लाह इस्लाम ने किसी औरत पर जुल्म करने की इजाजत किसी को दे रखी है? कुरान में नहीं लिखा, इजाजत नहीं दी है, फिर भी इतने अत्याचार जो हो रहे हैं। हमारे हिंदुओं में भी सती प्रथा थी, उसको बंद किया, तो ये क्या बंद नहीं हो सकता? बस यही चाहती हूँ कि क्या इज्जत के साथ क्या लेडीज को जीने का अधिकार नहीं है? क्यों इस तरह के अपने क्यों बांटना पड़े? और कितने लोग हैं जो ट्रिपल तलाक में इज्जत का जो अपना लॉ बना हुआ है उसको फॉलो करते हैं? मौलाना जी से हम बात करते हैं जी, मौलाना जी। हाँ मैं ये अभी ऐसे उदाहरण मैंने तुमको दिया कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जब मर्डर करने का हो, कोई वो नहीं है कि आप मर्डर करो, लेकिन कोई मर्डर करता तो उसको सजा दी जाती है, तो इस्लाम में भी जब ये नहीं कहा गया है कि तुम एक साथ तीन तलाक दे दो, अरे तलाक देने के लिए जब ये कहा गया है कि बहुत मुश्किल हो जाए, जब लग जाए कि दोनों का निभा होना नामुमकिन है, जब तुम तलाक दो वो भी एक तलाक दो। अब जब एक तलाक जब जिसको तीन तीर दिए गए हैं और ये कहा गया है कि एक तीर से काम हो सकता है तो वो तीन तीर क्यों यूज करेगा? अब जब उसने तीन तीर यूज कर ली है और जबकि वो जरूरत थी नहीं, तो उस पर पुलिस कार्रवाई उस पर होनी चाहिए कि जब तुमने तीन इस्लाम पर क्यों उंगली उठाई जा रही है? क्या एक मानवता की गलती, एक मानव गलती कर रहा है, वो मानवता के खिलाफ काम कर रहा है, तो उसके ऊपर कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए, फौजदारी कार्रवाई होनी चाहिए, उसके बजाय इस्लाम पर क्यों उंगली उठाई जा रही है कि इस्लाम ये इजाजत दे रहा है? इस्लाम इस बात की इजाजत नहीं देता। हमने उन्होंने फरमाया कि अल्लाह ताला के नजदीक जमीन पर
सबसे ज्यादा प्यारी चीज वो है कि पहले गुलाम प्रथा चलती थी कि इंसान गुलाम को आजाद करा दे, अल्लाह बहुत खुश होता है। और इसी तरह जो जो इंसान बगैर जरूरत तलाक देता है, सबसे ज्यादा अल्लाह उससे नाराज होता है। जब अल्लाह नाराज होता है, पैगंबर नाराज होते हैं, कुरान और हदीस के खिलाफ होता है, इस्लाम इतना क्लियर है तलाक के मामले में, उसके बाद भी अगर ऐसे एक दो केसेस आप लोग उठा के ले आओ या समाज लेकर आओ, वो भी सिर्फ मुस्लिम को और अगर इस्लाम में तो सब कुछ लिखा हुआ है, वी आर रिस्पेक्टिंग इस्लाम, और अगर इस तरह से वो तीन तलाक देते हैं तो क्या आपका इस्लाम उनको, जैसे उनको अल्लाह का खौफ ही नहीं है, अगर वो डरते हैं तो इस तरह से नहीं करते, तो इसलिए लोग काफिर हैं, लोग जो डरते नहीं है। आपको हमको मिलकर काम करना पड़ेगा उसके लिए, जब धर्म इजाजत नहीं दे रहा है तो उसके लिए आपको हमको मिलकर काम करना पड़ेगा कि जो धर्म की आड़ में मिसयूज कर रहे हैं, उसमें सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं, तमाम कम्युनिटी के अंदर किसी स्त्री के साथ में अगर जुल्म हो रहा है, किसी पुरुष के साथ जुल्म हो रहा है, तो तमाम धर्म के लोगों को मिलकर उसका सामना करना पड़ेगा। इसमें किसी एक धर्म को लेना नहीं चाहिए, इसलिए कि कोई धर्म का कानून गलत नहीं है, इस्लाम का कानून भी गलत नहीं है, किसी और धर्म का कानून भी गलत नहीं है, उस धर्म की आड़ में उसके अगर आपने बोला कि अगर नहीं बनता है हस्बैंड वाइफ में, तो अगर हस्बैंड बोल सकता है एक तलाक, तो क्या लेडीज को ये नहीं होता, वो खुला कभी भी नहीं देती, वो लड़की चाहे भी अपना घर बना रहे, जो भी अत्याचार है वो सहन करती है और अपना घर बचाने की कोशिश करती है, उसके पास भी राइट इस्लाम में दिया हुआ है। पर ज्यादातर जो पुरुष प्रधान नेचर हो, आपके जो पुरुष है, आपने इस्लाम को नहीं बोला, पुरुष को बोलते हैं वो तलाक का इंस्टीट्यूट करते हैं। सुन लीजिए मेरी बात, सुन लीजिए, अभी आपने शरई अदालत की बात करी, हमारे यहाँ ये होता है कि शरई अदालत में उसको इंसाफ मिलता है, लेकिन उस लेडी को, उस औरत को ये लगता है कि मेरे को ये नहीं चाहिए ऐसा इंसाफ, में तो सीधी कोर्ट में जाती है। तो कोर्ट जो है, इंडियन कोर्ट जो है, वो शरई अदालत को ऐसे पावर दे कि तुम्हारा फैसला जब हमारे वहां भी आएगा तो हम भी इसको मान्य रखेंगे। देख लीजिए, कोई इंसाफ किसी लेडीज के साथ नहीं होगा फिर उसके बाद में। लेकिन हमारे यहाँ होता क्या, शरई अदालत फैसला करती है, औरत को लग जाता है कि इसमें हमारा नाइंसाफी हुई है, तो उसको ज्यादा फायदा लगता है कोर्ट में, तो कोर्ट जाती है, तो कोर्ट हमारी शरीयत अदालत के खिलाफ फैसला देती है। तो फिर शरई अदालत को हम रखने का मतलब क्या होता है, कोर्ट उसको पावर दे कि तुम्हारा जो फैसला होगा वो हम भी मानेंगे, हम भी उसको बहाल करेंगे। तो तब जाए सुमैया और नगमा का जो आप बोल रहे हैं, ऐसी तमाम स्त्रियों को इंसाफ मिलेगा, न्याय मिलेगा उसमें। लेकिन यहाँ होता है क्या है, आज लेडीज की माएं भी क्या होती है कि हमको कोर्ट में हम जाएंगे, हमको वहां से पैसा मिलता हो जाएगा, घर बैठे पैसा खाएंगे, वो घर बैठे बैठे आप ऐसी बात मत कीजिए। देखिए, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूंगी कि ये जो तलाक के मामले पर हम लोग जो बहस कर रहे हैं, तो ये बात सामने आई थी कि तलाक के बहुत सारे केसेस सामने आ रहे हैं और ये हो रहा है। अभी आपका जो केस है, आप कह रही हैं कि चार साल से एक केस किसी बच्ची का, मुस्लिम बच्ची का आपके पास है, लेकिन वो हमारी बहन ने अभी बताया कि चार साल से एक केस इनके कोर्ट में चल रहा है, अदालत में चल रहा है, लेकिन उसको न्याय भी नहीं मिल रहा है और वो आदमी घूमता फिर रहा है। मैं यहाँ पर रुक कर आपको ये बताना चाहूंगी कि अगर ऐसा केस है बिलफर्ज, तो हमारे पास शरई अदालत में ये कानून मौजूद है कि वो अगर वो भाग रहा है और वो तलाक देना भी नहीं चाह रहा है, तो दारुल कजा के जो काजी हैं उनको पूरा इख्तियार है कि वो अपने इख्तियार के साथ उस लड़की के निकाह को ही फस्त कर देंगे। वो अब आजाद हो जाएगी, वो उस शख्स के पास साथ बंधी नहीं रहेगी, उसके नाम पर रोती नहीं रहेगी, बल्कि एक नई जिंदगी को बनाने के लिए। लेकिन आरिफा जी, मैं उस सिलसिले में बात करना चाहूंगी कि पैसों के लिए कोई कोर्ट थोड़ी जाता है, कोई लड़की पैसों को चुराएगी। अभी हमारे पास नगमा का भी केस चल रहा है, नगमा के पैसों के लिए या न्याय के लिए जो कोर्ट जाते हैं, वहाँ पैसा हमको भी खर्च करना पड़ता है। ऐसा उम्मीद नहीं रखते कि हमको पैसा मिलेगा। मेरे को न्याय चाहिए, लड़के ने इतना धोखा दिया है ना, मेरे को इतना बड़ा दुख कि मेरे को न्याय चाहिए, उसको सजा मिले बस, इसलिए मैं कोर्ट जा रही हूँ। आपको यू डिजर्व करते हो, आपका राइट मिलता है, कॉन्स्टिट्यूशन आपको राइट देता है और आपको मिलना चाहिए। आपकी कोर्ट है तो उनको भी, अगर अगर ये कोर्ट में अगर नहीं मिलता तो अब तक आपकी कोर्टों ने कितने लोगों को भरण पोषण शुरू करवा दिया है पहले महीने में, मैं बताऊँ आपको। इसका जवाब मैं आपको देना चाहूंगी। बहुत बड़े दारुल कज़ा के बारे में तो बात नहीं कर सकती हूँ, अलबत्ता मेरा प्रैक्टिकली एक काम है, हम लोग काउंसलिंग सेंटर चलाते हैं जी। हम लोग तस्किया
कमेटी चलाते हैं मेरी बहन, 80% 100% जो केस हमारे पास आते हैं, मैं बिल्कुल सच्ची बात आपके सामने रख रही हूँ उस पर कि 80% केसेस में काउंसलिंग करने की बिना पर हमारे केसेस वहीं सॉल्व हो जाते हैं, और 20% ऐसे होते हैं जो मर्द कहता है नहीं मुझे औरत चाहिए ही नहीं, मुझे तलाक देना है, तब जाकर हमें महसूस हो जाता है कि ये दोनों का एक छत के नीचे रहना मुश्किल हो गया है, तब वो तलाक की विधि वहाँ पर करवाई जाती है। क्या कोई औरत कहती है नहीं मैं उसके साथ नहीं रहना चाहती, ये आदमी जालिम है, बिल्कुल हम काउंसलिंग करने के बाद उस आदमी को कहते हैं तुमसे तलाक दे दो और उसको छुटकारा। मेरे पास 100% केसेस ऐसे हैं कि मैं उसमें तलाक मैंने करवाई नहीं है, दोनों का रिश्ता दोनों को मोहब्बत में मिलाकर घर रवाना किया घर पर, एक भी केस आज तक बरसों में इस लाइन में रहा हूँ, मेरे पास जितने भी केस आए ऐसा लगता नहीं था कि इन दोनों के मियां बीवी के दरमियान में रिश्ता बनेगा, लेकिन मैंने उनको कुरान और हदीस के मुताबिक समझाया, 100% एक केस भी ऐसा मेरे सामने नहीं है कि उनकी तलाक हो गई हो, उनकी मोहब्बत के साथ रिश्ते हो और आज तक चल रहे हैं। लेकिन हमारे यहाँ ये चीजें हैं समझाने के लिए, लेकिन जब इस किस्म की औरतें जैसे नगमा की भाई केस लेकर मीडिया में लाकर उसको उछाला जा रहा है, ऐसे किसी स्कॉलर के पास क्या ये गई है, ये मीडिया के पास आ गई, मीडिया ने उसको लेकर, मीडिया के पास नहीं आ रहे, हम उनके पास गए, हमें ऐसा किस्सा मिला है। मौलाना जी प्लीज आप इस तरह की बातें ना करें, तो बराबर आप गए उनके पास, आप गए उनके पास, तो दूसरी कम्युनिटी मौलाना प्लीज आप रिस्पेक्ट से कीजिए, बाहर न्याय हो रहा है क्यों नहीं है, हम लेकर चलते हैं आपको, हम नहीं चाहते आपको इतना अन्याय हो रहा है स्त्रियों के साथ में, मुसलमानों में तो सारा कानून मौजूद है उसको उनके साथ दिलवाने के लिए तैयार है, इस बात का आंसर दीजिए, ऐसी बात नहीं होनी चाहिए, देखिए हमारे यहाँ बिल्कुल तैयार है, आप कर रहे हो प्रोफेसर निसार जी, आप मौलाना जी की बात से सहमत है क्या, जिस तरह से उन्होंने बताया कि लड़कियां पैसे के लिए कोर्ट में जाती है, मीडिया में इस तरह से आती है? नहीं 100% तो नहीं है, लेकिन ऐसा भी होता है, और जो जहाँ तक बात तो जैसे अभी इन दोनों बहनों का आपने कहा, मैंने कहा कि नहीं ये सिर्फ एक किस्सा है, ये एक किस्सा है, देश में व्हाट्सएप से तलाक हो रहा है, फोन से तलाक हो रहा है, कहाँ जायज है ये? मेरी बात सुनिए आप पहले, मैंने कहा ना कि ये तो आप बात शुरू किया, मैं जब हाई स्कूल में पढ़ता था जब से इसमें पढ़ा हूँ मैं तो जी। और हमने जितने केसेस में हम पढ़े शायद ही मैं समझता हूँ कि किसी का तलाक हुआ होगा, किसी का नहीं हुआ, और एक केस में तो उसका मर्द जो है जालिम था, मैंने उसके सामने कहा था कि आप हाथ उठाए तू मार रहा इसको, और उसको हमने इतना तंग किया था कि उसको चार छह महीने उसको दूसरे रिश्तेदार के यहाँ भेजा, उसको कहा कि सारा खर्चा इसका तुम दो, तंग आ गया और वो इतना परेशान हुआ शायद अपने बच्चों को भी कह गया कभी तलाक मत देगा, ये बात नहीं है। जो सामने केसेस आते हैं उनका खामोशी से हम उसका प्रचार करने नहीं जाते, सही फैसला करने की कोशिश कर, नहीं नहीं आप फिर भी आप दोनों की बात से मैं बिल्कुल सहमत नहीं हूँ सोनर जी, क्या सुधीर आप सहमत है आप पहली बात तो ये आपको नहीं बोलना चाहिए, आप किस तरह से कौन सी लड़की, मैं सोशल एक्टिविस्ट, कौन सी लड़की चाहेगी कि वो कोर्ट में जाए और 1000-1500 के वो मेंटेनेंस के लिए क्या सालों साल केस लगती है या अपनी जिंदगी बर्बाद करेगी, आप बोल रहे 100% नहीं हो रहा पर हो रहा है, मतलब ये मान रहे हैं आप, ये नहीं होना चाहिए, आप दोनों के दोनों इनसेंसिटिव है, आप अपनी बच्चियों के लिए अपनी बेटियों के लिए ये सवाल उठा रहे हैं किस तरह से रहेंगे। बताऊँ मेरे घर में काम करने वाली एक भाई आती है वो हिंदू कौन से मानने वाली है, उसको बरसों हो गए ना उसको वो छोटा छेड़ा दिया जा रहा है ना कोई उसका फैसला हो रहा है, बेचारे घरों में जा जाके काम कर रही है उसके लिए। अच्छा अब हिंदू मुस्लिम पहले आए, पहले बोला कि अपने देखो अपने में देखो, चंद कैसे उसके 0.1 ऐसे केसेस होते हैं उसको आप उठा कर ला रहे हैं, आप मेरे साथ चलिए आप हिंदू कौमों में कितने सारे और कौमों में चल रहे हैं वो सब अत्याचार है, हम अत्याचार कहते हैं हमारे साथ होता हो हमारी बहनों के साथ या हिंदू बहनों के साथ हो रहा सब अत्याचार है, हिंदुओं में दूसरी शादी तो नहीं कर रहे, आप आंसर देंगे उसका? चीफ प्लीज रघुआ जी बता रही है कि हिंदुओं में दूसरी शादी नहीं कर रहे, तलाक दिए बिना शादी तो नहीं कर सकते, तलाक ही नहीं है ना वहाँ तो, एक मिनट वहाँ तो तलाक भी नहीं है ना, कोर्ट में बस हो जाते जब जाकर सूटा चढ़ा हुआ के अंदर हमारे यहाँ उसको ये चीज नहीं है, जब लग जाता है तो हमारे
वाली शरई अदालत किसी साहब से रहना नहीं है, लड़का भी कह रहा किसी साहब से रहना नहीं है, तो फिर हमारे यहाँ ये चीज लाई जाती है, जब दोनों पार्टी ये कह रहे कि हमारे किसी हिसाब से रहना नहीं है, जब जाकर ये चीज लाई जाती है कि अब अरे पर यहाँ पर नगमा ने तो ये बोला भी नहीं है, बोला जी बताया ही नहीं है, नगमा को तलाक दिए बिना ही उसने तीसरी शादी कर ली है, जब अबॉर्शन करवाने को बोला तभी उसे ना बोला छोड़ने चला गया, आप क्या कहेंगे? तो नगमा पुलिस स्टेशन क्यों नहीं जा रही है? पुलिस स्टेशन में भी कोई सुनवाई नहीं हो रही, नगमा को पुलिस स्टेशन जाना चाहिए कि भाई मेरे साथ ये अत्याचार हो रहा है, इसके बारे में हमको इंसाफ दिलाइए। पुलिस वाले भी अंदर में है, पुलिस वाले हमारी सुनवाई नहीं करते, अत्याचार हुआ तो उसको पुलिस स्टेशन जाना चाहिए, पुलिस स्टेशन में सारी दफात कलम मौजूद है आईपीसी की, उसको जो जिसने के साथ अत्याचार किया है उसको सजा मिले। अभी भी मौलाना जी आपको समझ नहीं आ रही, कभी धर्म की बात करते हैं, कभी कानून की बात करते हैं, आपके नाम मानते किसको है? आपके शुरू में नगमा से एक बात पूछना चाहता हूँ जी, कि कोर्ट में जाने से पहले नगमा ने किसी कोई और ट्राई की, कई सही अदालत में गई अपने सोसाइटी में पास पड़ोस में उसका कि मेरे साथ ये जुल्म हो रहा है, क्या करना चाहिए? नगमा बोलो बेटा, आपने किसी से बात की फैमिली से, आपके आपके अम्मी से? तो सबसे मैं तो है ना यही चाहती थी कि मेरा रिश्ता बना रहे, मैं चाहती थी इनके पास बना रहे। बेटा आप सुनो मेरी, वो हर कोई चाहेगा रिश्ता बना रहे, हम भी चाहते रिश्ता बना रहे, लेकिन ये बातें जब आप यहाँ पैदा हुई पहली बात की, जब आपको जबरदस्ती शादी की उसने आपके साथ, आपका कहना जबरदस्ती आपके साथ थी या दूसरी बहन के साथ, जिसके उस वक्त आपको अड़ोस पड़ोस में किसी कहना चाहिए, या जब मामला बिगड़े तो तुमने कहीं और जिक्र किया या सीधे वकील के पास गए? मैं कहीं नहीं थी, मैं तो दरगाह पे थी, दरगाह पर थी, लेकर मैं तो शादी करी दरगाह पे थी। दरगाह तो मुझे नहीं है, जहाँ शादी नहीं, किसी आलिम के पास जाना चाहिए कि भाई मेरा ये केस हुआ है इस्लाम के बाद मुताबिक आप फैसला कीजिए, तो वो आलिम आपको गाइडलाइन करता। माफ कीजिएगा, जिस तरह से आप काउंटर कर रहे हैं इस लड़की को, क्या इतना पूछ सकते हैं? अगर किसी लड़की को उठा के ले गया, अगर उसके साथ शादी की, उसके बाद क्या वो लड़की चाहेगी जिस तरह से डिवोर्स, जिस तरह से हमारी मानसिकता है, सारे धर्मों की बात करूंगी आपके लिए, अगर किसी लड़की को कोई लेके चला जाता है तो वो अगर उसके साथ शादी कर लेता है तो वो चाहेगी कि मेरी शादी हो गई है, समाज में मेरा नाम बना रहा है, ये एक गंदी मानसिकता है, इसी के लिए ये बच्ची आज सफर कर रही है, पर उसको टारगेट करना तुमने कहाँ किया? सुनिए सुनिए, वो सरासर उसके साथ जुल्म है जी, किसी को जबरदस्ती, इस्लाम में तो इतना है लड़की शादी में जो चाहे शर्त रख के अगर लड़के को मंजूर है तो कर सकता है, जबरदस्ती शादी की तो कहीं इजाजत ही नहीं है, लेकिन वही मैं कह रहा हूँ, जब उसने जबरदस्ती शादी की तो इनको कहीं इन्होंने कहा कि इस तरह मेरे साथ जबरदस्ती इन्होंने शादी कर ली, या मुझे परेशान करते हैं, या मुझे तलाक दे रहे हैं, वो बात कहीं और, तलाक तो दिया ही नहीं है, तलाक दिया नहीं है और शादी कर ली है यहाँ पर, जबरदस्ती शादी की उठा कर ले गए, तो उठा कर ले जाना तो बहुत बुरा काम है, किसी घर में इजाजत नहीं है, उठा कर ले जाना। सॉल्यूशन आप बताइए ना मौलाना जी, निसार जी का सॉल्यूशन क्या हो सकता है आगे, क्यूँकी जो जो बात हो गई है वो हो गई है, आगे आगे अब क्या हो सकता है? पहले कैसे होता आप सुन लीजिए, इसे पैसे के लिए नहीं किया है, ये उतना समझ लीजिए, ऐसा कि मैंने मेरी जात को तेरे निकाह में दिया, लड़की बोलेगी कि हाँ मैंने कबूल किया जब जाकर निकाह होता है, या लड़की बोलेगी कि मैंने मेरी जात को तुम्हारे निकाह में दिया दो मर्द गवाहों के बीच में, और वो कहेगा कि मैंने कबूल किया तब निकाह होता है, तो क्या ये जबरदस्ती हुआ? लड़की ने अगर कबूल कर लिया तभी तो निकाह हुआ, उसके बगैर निकाह हो ही नहीं सकता, अगर ये खामोश रह जाती, मौन रह जाती, कुछ नहीं बोलती, तो निकाह हो पाए ना, कौन से पैसे मिले ना हुए, मौन रह जाती, रुक जाती, रुक जाती, रुक जाती, मौन रह जाती, आज बात है ये जहाँ भी किया हुआ इसको ये सवाल किया होगा लड़की की तरफ से कि भाई मैंने मेरी सास को तेरे निकाह में दिया, तू कबूल कर बोल, लेकिन मेरे को ऐसा मौलाना ने किसी ने पूछा ही नहीं है, मेरे को ऐसा बोला ही नहीं कि निकाह में ऐसा सब बोलने के लिए किसी ने इजाजत नहीं, सिर्फ साइन करवाई है मेरी और कुछ नहीं बोला है मेरे को, और वो मौलाना भी वो जिसने निकाह करा ना वो कोई आपकी तरह मौलवी भी नहीं थे, वो भी कोई खाली ऐसे ही मौलाना थे। बहन आप इस्लाम को मानती है तो इस्लाम के मतलब आपको जानना चाहिए कि किस तरह से निकाह होता है, अगर एक उम्र को आप पहुंच गई कि भाई इतनी सी उम्र में इतना सारा हमको थोड़ी नॉलेज है, आप पेपर पढ़ा मिले आज तक कभी ना निकाह होते हो कोई पता नहीं है, आप हंस कर सकते
अरिफा जी, अरिफा जी, अब क्या हो सकता है बहुत सारी जी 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 अरिफा जी कितने केसेस उन लोगों पर पड़ेंगे जब इसकी हिम्मत ચાર પત્નીઓ સાથે વહેંચાવો ના જોઈએ. ત્રિપલ તલાક નો કાયદો નીકળી જવો જોઈએ. કોર્ટમાં જાઓ, એમને ડર રહેવો જોઈએ કે અમારે એલિમની આપવી પડશે, અમારે આટલા વર્ષો કોર્ટમાં જવા પડશે. સારી રીતે સ્ત્રીનું જીવન સારી રીતે જીવી શકે, એક સેફ્ટી મળે. જેવી રીતે નગ્ન કહી રહી છે કે હિન્દુઓમાં બીજા લગ્ન નથી થતા, કારણ કે સેફ્ટી અને કમ્ફર્ટ ઝોન છે. બધી જ યુનિફોર્મ સિવિલ કોડ લાવવો જોઈએ અને જરૂરી છે, જેથી બધી સ્ત્રીઓ શાંતિથી પોતાની રીતે જિંદગી જીવી શકે. અને આ બંને મોલાનાને રિક્વેસ્ટ કરી કે એમાં એ સપોર્ટ કરે. જી જી, સપોર્ટની અત્યારે ખાસ જરૂર છે. આવી દીકરીઓને ખાસ કરીને જયારે ધર્મની વાત થતી હોય તો ધર્મની અંદરથી જ આ સપોર્ટની જરૂર છે. અને સવાલ એ છે કે શું એક દેશ એક કાનૂન જરૂરી છે? આપ સૌનો આભાર અમારી સાથે આ બિગ ડિબેટમાં જોડાવા બદલ. રજા આપશો. નમસ્કાર.